नहीं, नहीं हो रही है आपकी हड्डियाँ खराब उंगलियाँ चटकाने से। तो फिर ये आवाज़ क्यों आ रही है? बेसिकली हमारे फिंगर्स हैं, उनमें जॉइंट्स हैं। जॉइंट्स के अंदर साइनोवियल फ्लूइड है जो कि ल्यूब्रिकेट करता है हमारे जॉइंट के मोशन को। इसके अंदर गैस बबल्स बन जाते हैं काफ़ी बार। जब हम एक अपनी उँगलियों को एक पर्टिकुलर फैशन में मोड़ते हैं या स्ट्रेच करते हैं तो ये गैस बबल्स पॉप अप कर जाती है या फूट जाती है, जिसकी वजह से आवाज़ आती है। तो इट्स बेसिकली द बर्स्टिंग ऑफ द बबल्स एंड नथिंग एल्स। तो अपने दादा-दादी या पेरेंट्स को बता दो कि ये उँगलियाँ चटकाने से मेरी हड्डियाँ खराब नहीं हो रही है और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ।